आप में हिम्मत है तो ये बताओ, इसे कट करने के बाद सेब निकलेगा या केक? जिनको लगता है इसके अंदर सेब निकलेगा वह लाइक करके कमेंट में ए लिखे, और जिनको लगता है इसके अंदर केक है वे लोग सब्सक्राइब करके कमेंट में के लिखे। चलो इसको काट कर देखते हैं कि किसका जवाब सही है। बेटा, मुझे देखकर इग्नोर मत करना। इस बार जो भी एग्जाम में पास होना चाहता है मैं पास कर दूंगी, मगर मेरा भी एक काम करना होगा। तुम्हें इस वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और 5 सच्चे मित्र को शेयर करना होगा। और मेरे बेटे जाते जाते कमेंट में सरस्वती माँ लिख दो। दोस्तों इसमें तो सेब निकला, जिनका जवाब सही था वह कमेंट में एप्पल